अभी हम बात करेंगे होम रेमेडी की, कि हम घरेलू कुछ उपाय कर सकते हैं इसके लिए। हाँ, कर सकते हैं बिल्कुल। जो सोंठ होती है यानी ड्राई जिंजर जिसे कहते हैं, ड्राई जिंजर यानी सोंठ को आपने अच्छे से कूट करके उसका पाउडर बना लेना है। उस पाउडर को आपने गुड़ रहता है, गुड़ को मिक्स करके उसकी छोटी छोटी गोलियां बना सकते हैं, उसे खाएंगे तो उससे भी बहुत रिलीफ मिलता है। के बाद बात करेंगे सबसे इफ़ेक्टिव रहता है इसमें स्टीम मतलब भाप लेना, पानी की भाप कैसे लेंगे आप? सबसे अच्छा रहता है ना कि अगर आप पानी में 2 से 3 लौंगे डाल करके जो उसकी स्टीम रहेगी, जो उसकी भाप रहती है, उसको आप अच्छे से डीपली अगर इनहेल करेंगे तो उससे भी काफ़ी रिलीफ मिलता है। आप 2 से 3 बार या 3 से 4 बार भी दिन में कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू वेरी मच।